देखो इस लड़की ने जब ज़ॉम्बी का मेकअप किया तो उसे देखकर सभी लोग बेहोश हो गए। फिर उन्हें दोबारा जिंदा करने के लिए उसने अपना मेकअप उतारना शुरू किया। लेकिन असली दिक्कत तो तब हो गई जब उसे पता चला कि उसका मेकअप का ग्लू तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। फिर भी जैसे तैसे करके जब उसने अपना मेकअप उतारा तो लास्ट में उसका असली चेहरा देखकर सभी लोग हैरान रह गए। मैं तुम्हें दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर तुम्हें भी बिली क्यूट लगती है तो एक लाइक जरूर कर देना। देखो लोगों ने लास्ट में देखा कि ये लड़की तो बहुत ही सुंदर है, जिसके बाद उसने बहुत सारा जहरीला क्रीम अपने मुंह पर लगा लिया। लेकिन फिर क्या हुआ वो देखने के लिए यहाँ क्लिक करो।